आप। सो गाइस, आज हम करने जा रहे हैं ऑफ रोडिंग टेस्ट इनोवा क्रिस्टा का, जिसमें खेली होगी इंडियन कार सिम्युलेटर। अब आपको तो इसमें हम कैसे हम खेलेंगे ऑफ रोडिंग टेस्ट सब कार्स का, सारी गाड़ियों का। अब देखते हैं कितनी गाड़ियाँ हैं। 1 2 3 4 5। गाइस मैं आपको गिन के मिलता हूँ। सो गाइस 17 कार्स हैं। चलो अब पहले हम लेकर जाते हैं चलो अब लेकर चलते हैं गाड़ी को। मैं डाकू एक नंबर दा हाँ जेड़ी चीज अखे खोले ना। मैं डाकू एक नंबर दा हाँ जेड़ी चीज अखे खोले ना। यार मेरे निकले ट्रेंचा तोगे ना तू देखी बह के बेंचा तो तेनू फिक्र आ सोल्ड आउट शो दे मैनू जेल च बैठे पर रो दे मनदियां नी का तू क्रिमिनल कहके मनदियां नी हुट तेरी मेरी हीरो मनदियां नी का तू क्रिमिनल कहके मनदियां प्रेशर इंनी तकड़ी के पहली तकड़ी दे विच मोल लेना। मैं डाकू एक नंबर दा हाँ जेड़ी चीज अखे खोले ना। मैं डाकू एक नंबर दा हाँ जेड़ी चीज अखे खोले ना। नहीं चढ़ पाएगी। मैनू कहदी के तू कहती है तेरी शक्ल कातिल नाल मिलती है। लोकेशना न करिए ड्रॉप वे तैनू नपदे फिरदे आवे मिट्टी विच करदे ड्रैगनी यार करदे सकाल यार बैगनी मिट्टी विच करदे ड्रैगनी यार करदे सकाल। एक नंबर दा हाँ जेड़ी चीज अखे मैं डाकू एक नंबर दा हाँ जेड़ी चीज अखे खोले ना। मैं डाकू एक नंबर दा हाँ जेड़ी चीज अखे खोले ना। चलो दूसरी गाड़ी लाता हूँ आप। सो गाइस हम दूसरी गाड़ी लेके पहुँच चुके हैं, जिसका नाम है अर्टिगा। ब्लू कलर है, मैं कलर किसी का चेंज नहीं कर रहा, ये भी गेम है गाइस। चलो चढ़ाते हैं इसको, ऐसे सीधी चढ़ानी है। मैं गाइस पूरी रेस दे चुका हूँ। टेढ़ा चढ़ाते हैं तो ये टेढ़े से ना थोड़ी सी ग्रिप होती है। बीबा लगे ना लगाम जदों गोली निकली फायर गिट्टियां च मारा वैरी पौड़ किकली। जट हेटरां दे मूंह ते लाके रखे शिकली फायर गिट्टियां च मारा वैरी बड़े राह ते जो बंदे सब पत्ते कटते पूरा बोले सिक्का बाबे दी मेल जट ते मंगा पै जे फिर नाल दे नी पिछे हटदे नाले डट पटदे ते नाले बैल खटदे। कोले लगे रहिंदे मित्तरां दे कब्बां नाल नी लाइफ भरी रहिंदी जट्टां दी यब्बां नाल नी। देसी टच मेरी मत करा मन मर्जी जिदे मख लड़दी ओ आजो जिथे मर्जी। तेरे यार दी टौर जिवें बत्ती सरकारी 10 काटो घबरावे लाके जट नाल यारी मुंडा चोटी दा खिडारी ते पौदा मेरे गाह कम पड़ा जे कढ़ावा नी कड़े च गुल्ला ठा लाउंदी हक ना मटीर जट पा दिंदा बावा कप्तान की चीज बंदा जाने टावा टावा। मेरे गिरमे जे यार ते गिरमियां सावा फोटो फोन उत्ते भेजा बंदा घरों चकवावा। अहीं कहना केड़ा लंघ जूगा तैनू तड़ के कौन जीना चाहुंदा दस जिंदगी अजाड़ के। वैरी रखी दे आ बिल्लो आपां साल सड़ के खुड्डा बिच वाड़ के ते जमा पाड़ के। बीबा लगे ना लगाम जदों गोली निकली फैर गिट्टियां च मारा वैरी पौड़ किकली। जट हेटरां दे मूंह ते लाके रखे शिकली फैर गिट्टियां च मारा वैरी। आया बेल उत्ते बाहर शहर फैल गई
खबर वैर आए दिन पैंदे यार पट दे कबर बनू हीट दा माहौल थोड़ा रख तू सबर संजय दत्त वांगू टीवी उत्ते चलदी खबर एक मुल्क बगाना उतो लोकां नाल वैर थां थां लहू डुੱਲੇ जिथे सरी ओ शहर गड्डी कली कली चेस रहिंदे कॉल कर देना पाउंदे गल मैनू हथ सारे रहन डरदे गरी पौन किकली ग्लास फौजी दा खड़ाका आउंदे सोलियां ही गानी डाउन कर ਜਾਂਦੇ ਕਾਕਾ ਵੈਲ ਪੁਣੇ ਵਿੱਚ 10/10 ਮੁੰਡਾ ਕੈਂਟ ਹਜੇ ਆਸ਼ਕੀ ਦੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਹੱਥ ਚੱਲੇ ਟੈਟ ਲਾ ਕੇ ਸੀਨੇ ਐਕਸਟੈਂਡਡ ਕਲਿੱਪ ਰੱਖਦਾ ਮੁੰਡਾ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਮਹਿੰਗੀ ਜਿਹੀ ਵਿਪ ਰੱਖਦਾ ਹਿੱਟ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੀ ਚੱਕਾਂ ਬਣਦੇ ਜੋ ਹਿੱਟ ਮੈਨ ਸਿਰੇ ਦੀਆਂ ਨਾਰਾਂ ਦੇ ਕਰਾਂ ਦਿਲਾਂ ਉੱਤੇ ਸੈਨ ਹੋਮੀ ਨਾਲ ਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਗਰਮ ਬਲੱਡ ਦੇ ਜਮਾ ਰਹਿਮ ਨਹੀਂ ਵਸਾਈ ਵਾਂਗੂ ਬੰਦਾ ਵੱਢਦੇ ਬੇਖੌਫ ਘੁੰਮਾ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਹਾਈਟ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਸਟ੍ਰੈਪ ਛੁੱਟੇ ਉਤੋਂ ਸੀਟ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਬਾ ਲੱਗੇ ਨਾ ਲਗਾਮ ਜਦੋਂ ਗੋਲੀ ਨਿਕਲੀ ਪੈਰ ਗਿੱਟਿਆਂ 'ਚ ਮਾਰਾਂ ਵੈਰੀ ਪੌਣ ਕਿੱਕਲੀ ਜੱਟ ਹੇਟਰਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਲਾਗੇ ਰੱਖੇ ਸ਼ਿਕਲੀ ਪੈਰ ਗਿੱਟਿਆਂ 'ਚ ਮਾਰਾਂ ਵੈਰੀ ਪੈਰ ਗਿੱਟਿਆਂ 'ਚ ਮਾਰਾਂ ਵੈਰੀ ਪੈਰ ਗਿੱਟਿਆਂ 'ਚ ਮਾਰਾਂ ਵੈਰੀ ट्रैक तो इंग्लैंड ऑफ रोडिंग ਪੈਂਦੀ ਆ ਕਿੱਕਲੀ अरे आगे से देखना पूरी एक्को गाड़ी लग रही पूरी एक्को गाड़ी चलो अब लेकर चलते हैं चढ़ गई भाई चढ़ गई चढ़ गई चढ़ गई चढ़ गई पहली गाड़ी है चढ़ चुकी है अब थोड़ा सा ऊपर पूरे आराम से निकल रही है थोड़ी सी गाड़ी पे लग रही है लेकिन पूरे आराम से निकल रही है निकल ही नहीं भाई इस गाड़ी को